तो क्या होता है मैक्सिमम सारे स्टेट्स में क्या होता है कि लिकर इज कंट्रोल्ड बाय स्टेट। टू मेन ऑब्जेक्टिव्स, एक तो ये कि कंज्यूमर का एक्सपीरियंस अच्छा करना था उनको, और दूसरा उनका था कि उनको एक्साइज रेवेन्यू जो 4,500 करोड़ था उसको 10,000 करोड़ लेके जाना था। एंड द लेफ्टिनेंट गवर्नर ने एलिगेशन लगा दिया कि इसमें धांधली हो रही है, फेवरेटिज्म हो रहा है। तो जिनको टेंडर मिल रहे हैं वो फेवरेटिज्म की वजह से मिल रहे हैं। दूसरा एलिगेशन ये लगाया कि ये जो पैसा आ रहा है ये गवर्नमेंट के पास नहीं आ रहा है, एक्साइज डिपार्टमेंट के पास नहीं आ रहा है, आप इज मिसयूजिंग इट फॉर कैंपेनिंग पर्पसेस इन गोवा एंड पंजाब में। इसमें अरविंद केजरीवाल की गलती क्या है? कोर्ट ने समन्स भेजे थे, 9-10 समन्स भेजे थे, बुलाया था कि आओ करके, ईडी ने भी भेजा था कि आओ। अरविंद केजरीवाल डिड नॉट गो सेइंग कि